ନମସ୍କାର, ମୁଁ ସୁଦର୍ଶନ ମିଶ୍ର। ପୁଣି ଥରେ ଆପଣ ସମସ୍ତଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛି ଏକ ସୁନ୍ଦର ଏବଂ ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଭିଡ଼ିଓ ମାଧ୍ୟମରେ। ଏ ଭିଡ଼ିଓରେ ଆଜି ଆମେ ଆମ ଜୀବନର କିଛି ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଶବ୍ଦ, କିଛି ଗୁରୁତ୍ୱପୂର୍ଣ୍ଣ ଅମୂଲ୍ୟ ବାଣୀ, ତାକୁ ଭଲ ଭାବରେ ଜାଣିବା, ଭଲ ଭାବରେ ବୁଝିବା। ଏ ସୁନ୍ଦର ପଂକ୍ତିଗୁଡ଼ିକ, ସୁନ୍ଦର ଅମୂଲ୍ୟ ଶିକ୍ଷାଗୁଡ଼ିକ ଆପଣଙ୍କ ଜୀବନକୁ ସୁନ୍ଦର, ସଫଳ, ମଜବୁତ କରି ଆପଣଙ୍କୁ ସମସ୍ତ ଦିଗରେ ସଫଳ କରିବାରେ ସାହାଯ୍ୟ କରିବ, ଯଦି ଆପଣ ଆକୁ ଧ୍ୟାନପୂର୍ବକ ଶୁଣୁଛନ୍ତି, ଯଦି ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଶବ୍ଦ, ପ୍ରତ୍ୟେକ ପଂକ୍ତିକୁ ବୁଝୁଛନ୍ତି। ନିଶ୍ଚିତ ଭାବରେ ଭିଡ଼ିଓଟିକୁ ଶେଷ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଶୁଣିବେ, ଆଦ୍ୱାରା ବହୁତ ଅମୂଲ୍ୟ ଶିକ୍ଷା ଲୁଚି ରହିଛି। ଆଉ ଏ ଶିକ୍ଷା ମଧ୍ୟରୁ ଯଦି ଆପଣ କୌଣସି କିଛି ବି ଶିକ୍ଷା ଆପଣଙ୍କ ଜୀବନରେ ଉପଯୋଗ କରୁଛନ୍ତି, ସେ ଆପଣଙ୍କ ଜୀବନରେ ଗୋଟେ ବିରାଟ ପରିବର୍ତ୍ତନ ଆଣିବ। ଏ ବିଶ୍ୱର କୌଣସି ବି ମଣିଷ ମୁକ୍ତ ନୁହଁ, ଏ ବିଶ୍ୱର କୌଣସି ବି ମଣିଷ ମୁକ୍ତ ନୁହଁ, ସମସ୍ତେ ଦାସ। କିଏ ପଇସାର, କିଏ ସୁନ୍ଦରତାର, କିଏ ଜିହ୍ୱା ଲାଳସାର, କିଏ ନିଜର ତୁଚ୍ଛା ପ୍ରଶଂସା ଶୁଣିବାର, ପ୍ରତ୍ୟେକ ଲୋକ ଏ ସଂସାରର ଦାସ। କୋଉ ଲୋକ ଏ ସଂସାରର ଦାସ ନୁହଁ, ଯେଉଁ ଲୋକର ନିଜ ଉପରେ ଆହତ ଅଛି। ମଣିଷ ସେତେ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ କେବେ ବି ମୁକ୍ତ ହୋଇପାରିବ ନାହିଁ ଯେପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ସେ ନିଜ ମନ, ମସ୍ତିଷ୍କ, ଇନ୍ଦ୍ରିୟ ଉପରେ ଆହତ ନ ଆଣିଛି। ଆଉ ଯେଉଁ ମଣିଷ ନିଜ ଇନ୍ଦ୍ରିୟ ଉପରେ, ମନ ମସ୍ତିଷ୍କ ଉପରେ ଆହତ ଆଣିପାରିଛି, ସେ ସଂସାରକୁ ଜୟ କରିଛି। ସଦାସର୍ବଦା ଏ ଅମୂଲ୍ୟ ଶିକ୍ଷାକୁ ମନେ ରଖିବେ। ଯେତେ ବି ଯେଉଁ କର୍ମ କରିବାକୁ ପଡ଼ୁ, ସଂସାରରେ ଯେକୌଣସି ଅବସ୍ଥାରେ ରହିବାକୁ ପଡ଼ୁ, ସଦାସର୍ବଦା ହୋସରେ ରହିବେ। କ'ଣ କରିବା ଉଚିତ, କ'ଣ ନ କରିବା ଉଚିତ, ସେ ଜିନିଷ ଉପରେ ଧ୍ୟାନ ଦେବେ। ଯଦି ପ୍ରକୃତରେ ଆପଣ ପିଲାମାନଙ୍କୁ ଆପଣ ଶିକ୍ଷା ଦେବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ଯଦି ପ୍ରକୃତରେ ଚାହୁଁଛନ୍ତି ଆପଣଙ୍କ ପିଲାମାନେ ଜୀବନରେ ସଫଳତା ପ୍ରାପ୍ତ କରନ୍ତୁ, କେବଳ ଅର୍ଥ ନୁହଁ, ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଫଳତା, ମୁଁ ସଦାସର୍ବଦା କହେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଫଳତା ଆବଶ୍ୟକ, କେବଳ ସଫଳତା ନୁହଁ, ଯଦି ଜୀବନରେ ସେମାନଙ୍କୁ ଯୋଗ୍ୟ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ସେମାନଙ୍କୁ ନୈତିକ ଶିକ୍ଷା ଦିଅନ୍ତୁ। ଚରିତ୍ର ଗଠନ କେମିତି ହେବ ସେଥିପାଇଁ ତାଙ୍କୁ ଶିକ୍ଷା ଦିଅନ୍ତୁ। ଆଉ ମୁଁ ସୁଦର୍ଶନ ମିଶ୍ର ସଦାସର୍ବଦା ଏ ଜନସମାଜ, ଏ ଯୁବ ସମାଜକୁ ନୈତିକ ଶିକ୍ଷା ଦେବା ପାଇଁ, ସେମାନଙ୍କର ମୂଳଦୁଆକୁ ମଜବୁତ କରିବା ପାଇଁ ଅମୂଲ୍ୟ ଶିକ୍ଷା ସୁନ୍ଦର ସରଳ ଆକାରରେ ଆପଣଙ୍କ ପାଖରେ ପହଞ୍ଚାଉଛି। ମୋ ସହିତ କେବଳ ଯୋଡ଼ି ହୋଇ ରୁହନ୍ତୁ, ଅମୂଲ୍ୟ ଶିକ୍ଷାକୁ ଶୁଣନ୍ତୁ, ଆପଣ ପିଲାଙ୍କୁ ଯୋଗ୍ୟ କରାନ୍ତୁ, ଅମୂଲ୍ୟ ଶିକ୍ଷା ଦେଉନ୍ତୁ, ଗୋଟେ ସୁନ୍ଦର ମଣିଷ ସେ ହେଉ। ଗୋଟେ ପିଲା ଯଦି ଜୀବନରେ ସୁନ୍ଦର ମଣିଷଟେ ହେଉଛି, ସେ ପ୍ରତ୍ୟେକ ଜାଗାରେ ସଫଳ ରହିବ, ଅର୍ଥ ରୋଜଗାର କରିବ, ସୁନ୍ଦର ସମ୍ପର୍କ ପ୍ରତିଷ୍ଠା କରିପାରିବ, ସମସ୍ତଙ୍କ ସହିତ ଭଲ ଭାବରେ ଚଳିପାରିବ, ଏ ସମାଜର ମଧ୍ୟ କଲ୍ୟାଣ କରିବ। ଅନ୍ୟଥା ଯଦି ଆମେ କେବଳ ତାକୁ ଅର୍ଥ ରୋଜଗାର କରିବା ପାଇଁ ଶିଖେଇବା, ସେ ଅନ୍ୟ ସମସ୍ତ ଜିନିଷକୁ ଭୁଲିଯିବ, ଆଉ ଦରକାର ପଡ଼ିଲେ ଆପଣଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଭୁଲିଯିବ। ଯାହାକୁ ଆପଣ ପାଳି ପୋଷି ବଡ଼ କରିଛନ୍ତି, ସେ ଆପଣଙ୍କୁ ଦିନେ ଭୁଲିଯିବ, ସେତେବେଳେ ବହୁତ କଷ୍ଟ ହେବ, ସଂସାରର ଅମଙ୍ଗଳ ସୃଷ୍ଟି କରିବ। ସେଥିପାଇଁ ଯଦି ପ୍ରକୃତରେ ତାକୁ ମଣିଷ କରିବା ପାଇଁ ଚାହୁଁଛନ୍ତି, ଛୋଟବେଳରୁ ତାକୁ ନୈତିକ ଶିକ୍ଷା ଦିଅନ୍ତୁ। ଗୋଟେ ସୁନ୍ଦର କଥା ଅଛି, ତାକୁ ସଦାସର୍ବଦା ନିଜ ଜୀବନରେ ଉପଯୋଗ କରିବେ। ଯେତେବେଳେ ଆପଣ ରାଗିଥିବେ, ଯେତେବେଳେ ଆପଣ କ୍ରୋଧରେ ଥିବେ, ସେତେବେଳେ କେବେ ବି ଆପଣ ଏ ଦୁଇଟି କାର୍ଯ୍ୟ କରିବେ ନାହିଁ। ସଦାସର୍ବଦା ଦୁଇଟି ଜିନିଷ ଉପରେ ଆପଣ ସଂଯମ ରଖିବେ, ପ୍ରଥମଟି କାର୍ଯ୍ୟ, ଦ୍ୱିତୀୟଟି ଶବ୍ଦ। କାରଣ ଆମେ କ୍ରୋଧରେ ଥିଲାବେଳେ ଏମିତି କିଛି କାର୍ଯ୍ୟ କରିଦିଅନ୍ତି, ଏମିତି କିଛି ଶବ୍ଦ କହିଦିଅନ୍ତି, ଯାହା ଆମକୁ ବିରାଟ ସମସ୍ୟାରେ ପକାଇଥାଏ। କ୍ରୋଧ ଆରମ୍ଭ ହୁଏ ମୂର୍ଖତାରୁ, ଶେଷ ହୁଏ ଅନୁତାପରୁ, ସଦାସର୍ବଦା ମନେ ରଖିବେ। ମୂର୍ଖତା ହିସାବରେ ଆମର ମନ ମସ୍ତିଷ୍କ ଉପରେ ଆହତ ରହିଲେ ଆମେ କ୍ରୋଧାନ୍ୱିତ ହୁଅନ୍ତି, ନାନାଦି ଖରାପ କର୍ମ କରନ୍ତି, ଏମିତି ଖରାପ ଭାଷା ମଧ୍ୟ କହନ୍ତି। ଯେତେ କ୍ରୋଧ ଶାନ୍ତ ହୁଏ, ମଣିଷ ଯେତେବେଳେ ବୁଝିଯାଏ, କେବଳ ଅନୁତାପ କରେ, ଅନୁତାପ ସିନା କରେ, ଯେଉଁ ଶବ୍ଦ କହିଦେଇଥାଏ, ଯେଉଁ କର୍ମ କରିଦେଇଥାଏ, ତାକୁ ତ ଆଉ ସଜାଡ଼ି ହୁଏନି, ତାକୁ ସଜାଡ଼ିବା ପାଇଁ ବହୁତ ସମୟ ଲାଗେ। ତେଣୁ ସଦାସର୍ବଦା ଯେତେବେଳେ କ୍ରୋଧରେ ରହୁଛନ୍ତି, ନିଜ ଉପରେ ଆୟତ ରଖନ୍ତୁ, ନିଜ ଶବ୍ଦ ଉପରେ, ନିଜ କର୍ମ ଉପରେ। ଆଉ ଏକ ସୁନ୍ଦର ଅମୂଲ୍ୟ ଶିକ୍ଷା, ଜୀବନରେ ଦୁଇଟି ବିଚିତ୍ର ଶବ୍ଦ ଅଛି, ଅମୂଲ୍ୟ ଶବ୍ଦ ଅଛି, ତାକୁ ସଦାସର୍ବଦା ଉପଯୋଗ କରିବା ଶିଖନ୍ତୁ। ପ୍ରଥମଟି ହେଉଛି ହଁ, ଦ୍ୱିତୀୟଟି ହେଉଛି ନା। ମଣିଷ ବହୁତ ସମୟ ଏ ଜିନିଷକୁ ଭୁଲରେ ଉପଯୋଗ କରେ, ଯାହାଫଳରେ ତା ଜୀବନରେ ସମସ୍ୟା ଆସେ। କେଉଁ ଜାଗାରେ ହଁ କହିବା, କେଉଁ ଜାଗାରେ ନା କହିବା,
बेले बेले कौन हुए सांगो साथी अन्यमान को कथा रे पड़ी आमे जो कार्य न करिबा कथा ताको हां कह दियंती बहुत हैरान होत बहुत समस्या पड़त जीवन असफलता समस्या आस आ जो जिनस को हां करिबा कथा सुंदर कर्म करिबा सुंदर जिनस सुनिबा ताको आमे ना कहंती सेति पई मनुष्य जीवन रे समस्या आस ए दुईटी जिनस को ठीक जगह रे उपयोग करंत सुंदर जिनस पई हां खराब जिनस पई ना सीधा सीधा कहंत बहुत सुंदर जीवन काटिबे जीवन रे समस्या ही रहिबो नै ए गुरुत्वपूर्ण दुईटी जिनस को सदा सर्वदा मने रखिबे हां आउ ना गोटे मनुष्य सदा सर्वदा खुशी खोजे ए विश्वर प्रत्येक मनुष्य खोजंती कारण मनुष्य जत्ते जहां भी करू ता शेष रे रहिछ गोटे जिनस ता होछ खुशी से आनंद रे जीवन काटिबो किंतु विचित्र कथा होछि खुशी कोनो से पदार्थ रे नै खुशी आपनो पाखर रहिछ मनुष्य सदा सर्वदा प्रचेष्टा करूछि मते टिक खुशी मिलु का सहित कथाबार्ता गेले टिक खुशी हबो कोटु गोटे जिनस किनि देले मते खुशी हबो यदि के मते टिक भल पाइबा खुशी मिलिबो किंतु ये समस्त क्षणस्थाई ये समस्त जिनस आवश्यक संसार रे आमे रहिछन्ति ये समस्त जिनस आवश्यक किंतु प्रकृत खुशी को खोजंतु प्रकृत खुशी आपनो भीतर अछि मु सदा सर्वदा प्रचेष्टा करूछि आपन मानकु बाहर दुनिया नो निज भीतर रे दुनिया को आविष्कार करिया पे निश्चित भाबरे दिने प्रत्येक युवक युवती ए जनसमाज ए उड़ीसा रे जनसमाज ए भारत वर्ष रे जनसमाज समस्त ए जिनिस को जानिबे जे गोटे विशाल संसार मनुष्य भीतर अछि बोली आ जेते बेले से संसार रो आभास हमक मिलिबो जेते बेले से जिनिस को आमे जानिबा सेते बेले बाहर खुशी विशेष आवश्यक नै मिलिला मिलिला न मिलिला नै तण सदा सर्वदा अंतर रो खुशी को खोजंतु से जिनिस को अनुभव करंतु जीवन ने जदि केबे भूल हे छि से भूल का घोडांतु नै मिथ्या शब्द कहि ताको पूर्णी किछि अनावश्यक कर्म करी से जिनिस को घोडांतु नै मानि जांतु कारण जो व्यक्ति भूल करी मानि जाय भूल करी भूल मागे से बड़ी साहस लोक दुनिया रे केई नै भूल करी न मानिबा का पुरुषर गुण भूल करी क्षमा मागिबा भूल हेइ छि बोली मानि जिबा एहु छि वीरर प्रकृति सदा सर्वदा भूल को भूल बोली कोंतु हां मो द्वारा भूल हेइ छि मु सेति पै क्षमा मागु छि सेतिर आपनकर मान सम्मान बढ़िबो आपन सदा सर्वदा अहंकार आ चिंतार मुक्त हबे सदा सर्वदा सत्यर रास्ता को बाछंतु केते भी कठिन हो केते भी कष्टदायक हो केही किछि भी को जदि आपन को प्रकृत लागु छि ए रास्ता ता हो सत्य से रास्ता चलंतु देखिबे किछि दिन परे सूर्य भली प्रज्वलित अवस्था रे देखिबे एई माने ही आपन को दिन न दिन अनुसरण करिवे आपन को गुणगान करिवे किंतु जदि आपन एमान को कथार पड़ी सत्यता को छाडी दउचंती एमान जो अवस्था रहतंते दिने आपन सही अवस्था रहिबे दुनिया रे केबे भी ए भली सांग को भरोसा करंतु नै ताठारु सदा सर्वदा दूरै रहंतु जिए अन्य सांगर निंदा आपन कागर करूछ सदा सर्वदा मने रखिबे हमको बहुत समय भल लागे दुई जन सांग हम कथा हो आउ गोटे सांग विषय आलोचना करछंत किबा कोनसे गोटे लोक सहित कथा करछंत से आउ गोटे लोक सहित आलोचना करछ तार निंदा प्रकट करछ पर निंदा करछ ए लोक ठारु सदा सर्वदा दूरै रहंतु ए बळी सांग ठारु सदा सर्वदा दूरै रहंतु कारण पुणी जतले आउ काई मिलिबो से आपनकर निंदा करिवो से आपनकर कुच्छा रटना करिवो ए भळी सांग अपेक्षा एकुटिया रहिबा श्रेयस्कर बेले बेले जदि सुंदर सांग न मिलु त सुंदर मणिष न रो मिलु चंती तबे एकुटिया रहंतु शांति रे रहिबे अति कमरे समस्या त सृष्टि हबो नै अति कमरे त अजथा आपनकर जो चिंता समस्या बढ़िबो त नै काहे कि एबळी लोकक सहित जोडिए रहिबे जो माने आपनको इज्जत दउ नाती सम्मान दउ नाती आपनकर कर्मर आपनकर वार्तार सम्मान करु नाती एकुटिया रहंतु आ खोजंतु आपनको बहुत लोक मिलिबे बहुत सांग एमिति मिलिबे जे आपनको उपर नै कि जिबे बहुत लोक एमिति मिलिबे जे आपनको प्रकृत मार्गदर्शन देबे सबळी लोक खोजंतु
कदापि एभली सांग केवल एभली लोक सहित संगत सृष्टि करंतु नाही जे सदा सर्वदा आउ कहार कुच्छारटन करछि आलोचना करछि आपनकर मध्य दिने ना दिने से निश्चित आबरे पर आगर आलोचना करिवो जेतले सुनिबे बहुत खराब लागिवो भारी कष्ट हबो ए विश्वर सब थारु बड़ औषध होउछि समय समय को समय दियंतु सदा सर्वदा ए जिनिस को मन रखिबे सब जिनिस मिथ्या समय होउछि सत्य समय आसीबो सब जिनिस पाचोरी जीव सब जिनिस लिभि जीव समस्त हजि जीवे समय आसीबो सब समस्या समाधान हे जीव सब दुख चली जीव सुख आसीबो खाली समय को समय दियंतु धैर्य धरि अपेक्षा करंतु समय होउछि सत्य लक्ष वर्ष पूर्वरु ए समय थला लक्ष वर्ष परे मध्य समय रहबो आरंभरु ए समय अछि अंतर मध्य समय रहबो समय पर विश्वास रखंतु सत्कर्म करंतु सत वाणी सुनंतु मूर्ख तार अपशब्दरु जणा पड़े तार खराब कथारु जणा पड़े आमे गोटे लोक को केमिति जानंति तार प्रकृति को केमिति अनुभव करंति केमिति बुझि परंति आमे गोटे लोक सहित मिसुचंति अल्प किछि समय भितर आमे जानि दउचंति लोक प्रकृतर केमिति केमिति कारण तार शब्दरु मूर्ख ता शब्द चालनारु जणा पड़े ज्ञानी नीरव तारु स्थिर तारु ज्ञानी रो मुखमंडल रे शक्ति थाए तार आखि कहे मु सब जिनिस जानि छी तार स्मित हास्य कहे मो भीतर गभीरता अछि तार नीरवता कहे मु शांत मु शक्तिशाली सदा सर्वदा कम कथाबार्ता ओजनदार कथाबार्ता करंतु सदा सर्वदा ए जिनिस को मु कहे कम कथाबार्ता ओजनदार कथाबार्ता आ जहां आवश्यक सेतिक कुहा जीवा उचित आ यदि प्रगल्भ भलिया आमे गपिबा अनावश्यक जिनिस गपिबा सदा सर्वदा एक जिनिस मन रखिबे यदि आवश्यक छ 10 घंटा कथाबार्ता हबा यदि आवश्यक छ यदि अमूल्य शिक्षा दिया हो छ 10 घंटा आलोचना हबो 10 मिनिट जकर 10 घंटा पर आलोचना हो कारण से जिनिस रे लोकर परिवर्तन हबो संसार रो मंगल साधन हबो यदि आवश्यक नाही यदि किछ खराब आलोचना होची गुटे मुहूर्त मध्ये से जगह रे आलोचना करबे उचित न मूर्खामीर परिचय दियंतु नाही अपशब्द व्यवहार करंतु नाही अनावश्यक गपंतु नाही जहां आवश्यक से जिनिस गपंतु बहुत समय स्थिर रहंतु आपण मुखमंडल कहिबो आपणकर आभा कहिबो आपणकर स्मित हास्य कहिबो आपण केते शक्तिशाली सदा सर्वदा चेष्टा करिवे शारीरिक हिसाब ठारु मानसिक हिसाब रे बेसी मजबूत होबा पई मनुष्य ए जिनिस को केते बेले खातिर करेनी कि ध्यान दियेनी शरीर रो सुंदरता शरीर रे जदी कोनो जगह समस्या आछे ताकू से सुधारे कोनो से लोक भावेनी मो मन मध्ये रे की समस्या आछे ये को विराट समस्या शरीर रो रोग समस्त को दुसु जी मन रो रोग काहा को दुसुनी ता मन भीतर कोन अछि केते ईर्ष्या अछि केते हिंसा अछि केते नकारात्मक विचार चली छि मो मन मस्तिष्क उपरे एते आलोचना एति पई करछु ए होछि समस्त कार्यर सृष्टिर मूल उच्च आपनकर विचार आउ आपनकर मन मस्तिष्क आ यदि ए विचार मन मस्तिष्क जदा सर्वदा समस्या मध्य रहे मनुष्य की कर्म करिवो जत नकारात्मक कर्म करिवो तेणु सदा सर्वदा शरीर को जति कि समय दउचंती शरीर को जति मजबूत करिया पई भाबुचंती ता ठारु अधिका मन मस्तिष्क को मजबूत करंतु या सेतबेले सत्य होई परिवो जेतबेले आपन समय बाहर करी प्रत्येक दिन किछ समय अमूल्य शिक्षा सुनिबे निज मन मस्तिष्क उपरे आयत रखिया पई चेष्टा करिबे ए अमूल्य शिक्षा टुक सदा सर्वदा मने रखिबे एक अमूल्य शिक्षा ए विश्व रे कोनसी मनुष्य ए मनुष्य ठारु बड़ नाही जे राजा हो महाराजा हो केही भी हो ए मनुष्य ठारु विश्व रे कोनसी मनुष्य बड़ नाही जेतेबेले गोटे मनुष्य आंठै पड़ी अन्य कार हाथ धरी ऊपर को उठौता है जेतेबेले गोटे मनुष्य नई पड़ी अन्य का को सहाय्य करता है अन्य रो जीवन में परिवर्तन आने पर प्रचेष्टा करता है अन्य को उठैया पई प्रचेष्टा करता है ता ठारु महत मनुष्य ए विश्व रे केही नाही कि ता ठारु बड़ मनुष्य केही नाही आ ये समस्त को द्वारा संभव प्रत्येक मनुष्य जीवन में गोटे महान मनुष्य हो पार आम मन मस्तिष्क भर भ्रांत धारणा रही प्रचुर अर्थ मिलने प्रचुर शक्ति मिले
आमे गोटा बड़ा मनुष्य होई परिबा किंतु आमे भूली जाउ चंती आमे जदि प्रकृत हिसाब रे निज को प्रशिक्षित न करि चंती आमे जीवन न अमूल्य शिक्षा प्रवेश न करछि कोन करबा उचित कोन न करबा उचित ताको जदि आमे मूल न जानि चंती आमे पाखर जत अर्थ आसीबो आमे पाखर जत शक्ति आसीबो आमे पाखर जत सफलता आसीबो आमे तार दुरुपयोग करबा भूल रास्ता रे उपयोग करबा आ जत भूल रास्ता रे उपयोग करबा आमे जीवन अशांतमय हबो समस्या युक्त हबो कलंकित जीवन सृष्टि हबो तनो प्रकृत मनुष्य होची जे सिए जा पाकर शक्ति थाई मध्य अन्य को क्षमा करे जार दंड दबार प्रकृति थाई मध्य अन्य को क्षमा करी दिए शक्ति थाई मध्य सफल हे मध्य नई पड़े अन्य को उठेबा पई नई पड़े अन्य रो समस्या को देखिया पई नई पड़े अन्य रो समस्या को ता जीवन रो दूर करिया पई से भली मनुष्य थारु ए दुनियार महत मनुष्य केइ नै शक्ति मनुष्य को बड़ करेनी पद पद विधि मनुष्य को बड़ करेनी समय ए समस्त जिनिस को दिने पछिनिए केवल रही जाए नाम कर्म कीर्ति तनो प्रत्येक मनुष्य युवक युवती कम वयस रे जिनिस को जानिबा दरकार प्रथम अमूल्य शिक्षा को पुनर्बार मु दोहरौची कहउची जदि पिला मानन को योग्य करिवार अछि अमूल्य शिक्षा सिखांतु ए होउची अमूल्य शिक्षा मनुष्य केमिति होबा उचित जदि कम बयस रे समस्त जिनिस को पिला माने बुझी परंती ए युव समाज ए मनुष्य समाज बुझी पारे को सुंदर मनुष्य सृष्टि हबो जीवन खुशी रे कटिबो जीवन यात्रा आनंदमय हबो आशा करछु ए गुरुत्वपूर्ण वाणी गुडी को ए गुरुत्वपूर्ण पंक्ति गुडी को आपन माने बुझिबे को पंक्ति टु को एई मुहूर्त रो आपन कार्य रे लगाइबे ताको कमेंट सेशन ने निश्चित लिखिबे मु जानिबी ह ए पंक्ति को एई मुहूर्त रो आपन कार्य रे सिद्ध करिबे ये वीडियो टिको अन्य मानक सहित शेयर करिवे लाइक करिवे जदि प्रथम तरफ मते सुन चंदी चैनल टिको सब्सक्राइब करिवे पुनी आपन मानक सहित देखा हबो किछि गुरुत्वपूर्ण अमूल्य शिक्षा माध्यम रे जीवन रे किछि गुरुत्वपूर्ण वार्ता माध्यम रे आज पई एतिके धन्यवाद।